السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. قابل احترام مائیں، بہنیں، بیٹیاں، ہماری بہویں، ہماری بچیاں، میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ ایک بات فرمایا کرتے تھے کہ دنیا کی اگر عورتیں بنی تو دنیا کا نظام بنا، اور اگر دنیا کی عورتیں بگڑی تو دنیا کا نظام بگڑا. مجادر کی عورتیں اگر بنی تو مجادر کا نظام بنا، مجادر کی عورتیں اگر بگڑی تو مجادر کا نظام بگڑا. یہ ہر جگہ کے لیے کہ عورت کا وجود یہ بہت بڑی چیز ہے، اور عورت کا اللہ کے یہاں ایک بہت بڑا مقام ہے. چاہے دنیا والوں کے نزدیک مقام ہو یا نہ ہو، لیکن اللہ کے یہاں بہت بڑا مقام ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء نازل کی، سورہ رجال میں نازل نہیں کی، عورتوں کی صورت، مردوں کی صورت نہیں ملے گی آپ کو. عورتوں کی اللہ تعالیٰ نے سفارش کی، عاشروہن بالمعروف، یہ سفارش اللہ کی طرف سے، احکم الحاکمین کی طرف سے سفارش ہے عورتوں کے لیے، عاشروہن بالمعروف. ہماری شریعت میں کئی کام ایسے ہیں، کئی چیزیں ایسی ہیں جو عورتوں کے ذریعے سے حل ہوئی، حالانکہ اس زمانے میں ابو بکر جیسے بھی تھے، حضرت عمر جیسے بھی تھے، لیکن اللہ کا نظام ایسا چلا کہ عورتوں کی وجہ سے وہ مسئلے حل ہوئے. عورتوں کا اللہ کا بہت بڑا مقام ہے، اگر عورت بنتی ہے تو دنیا کا نظام بنتا ہے. ماں اگر دیندار ہو تو اس کا اثر شوہر پر بھی پڑتا ہے اور اس کا اولاد پر بھی پڑتا ہے. عبد القادر جیلانی جو بنے ماں کی وجہ سے بنے، باپ کی وجہ سے نہیں بنے. مولانا عمر صاحب پالم پوری جو بنے ہیں وہ ماں کی وجہ سے بنے. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو بنے وہ ماں کی وجہ سے بنے. مولانا ابو الحسن علی ندوی جو بنے، اتنے بڑے آدمی کہ حرمین شریف میں 27 شب میں، بتاؤ 27 شب میں حرمین شریف میں کتنا مجمع ہوتا ہے.
खजाना तो भरा हुआ होता है। 27 ईस्व में मक्का मदीना में मौलाना अली मियां नदवी रहमतुल्लाह अलैह के लिए जनाजे की नमाज पढ़ाई गई रमजान में। कितना बड़ा मकाम, कितना बड़ा मजमा अमीन कह रहा है वहां। तो और अच्छा, औरतों के किस्से बहुत मिलेंगे आपको। हमारे शरीयत में उस पर मिंबर नहीं होता था मस्जिद के अंदर, एक औरत जरिया बन गई, अंसारी औरत थी। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर के दरख्त के तने के ऊपर टेक लगाकर बात करते थे, फतवा देते थे। तो एक अंसारी औरत ने आकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि हजरत आप जो है टेक लगा के बात बयान करते हो, हम औरतें तो पीछे रहती हैं, हम तो सुनती नहीं आपकी आवाज़। तो आप जो है मुझे अगर हुक्म दे दें, मेरा भड़ई है, मेरे पास सुथार है, गुलाम है, अच्छा काम करता है वो, अगर इजाजत दे दो तो बड़ी ऐसी ऊंची किस बना लूँ कि जिस पर आप बैठ जाने, थोड़ा ऊपर चढ़ के हम पीछे वाली औरतें भी आपका चेहरा देख लें, आपकी आवाज़ भी सुन लें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब नहीं दिया, बल्कि जो साहबा खड़े थे वो साहबा ने आकर बहुत नाराजगी का इजहार किया उस औरत से, तो बड़ी राय देने वाली आ गई। तो हुजूर को क्या पता नहीं है, तो राय देती है। और ये भी अल्लाह के निशान है, एक औरत अगर राय दे तो आदमी को गुस्सा गुस्सा बहुत आता है, चाहे जितनी सही राय हो उसकी। तो ये तो नहीं है कि औरतें गलत राय देती है, तो सही राय भी देती है। तो उसने सही राय दी थी तो बड़े बड़े नाराज हो गए, नहीं तो राय देती है हुजूर को, वही का जमाना है, आसमान से वही आती है, तूने कैसे राय दे दी है। तो वो बेचारी चली गई, लेकिन थी मजबूत औरत जो है, अपने इरादे में मजबूत होती है। कोई औरत आपको मुर्तद नहीं मिलेगी, मर्द में मुर्तद हुए हैं लेकिन औरतों में नहीं। पक्का अपनी बात, सही बात पकड़ ली तो सही बात पक्की, और गलत बात पकड़ ली तो गलत बात पक्की। हम ये कहते हैं सही पकड़ो गलत छोड़ो, ये हमारे मोमिन का हथियार जो किताब है, जो माएँ बहनें बेटियाँ पाबंदी करती हैं अहतमाम के साथ, वो रात को सोएंगी नहीं जब तक दुआएं नहीं पड़ेंगी। हमारा सबक जो चलता है, जो पाबंद है, वो जब तक सबक नहीं सुनेगी पूरे दिन का, दरस कुरान क्या आया, चमकते मोती क्या आया, और गोल्डन वर्ड क्या आया, और आज के सबक में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत चल रही है हमारी, तो वो सीरत में अब आगे से क्या मजमून है सब पूरा करके सुनकर फिर जो आराम से रहेगी। ये अल्लाह ने एक खूबी रखी औरत के अंदर। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाँ भी नहीं कहा, ना भी नहीं कहा, दूसरा जुमा आया तो यही औरत फिर आ गई, हजरत आप इजाजत दे दो तो हम आगे होना जो, हाँ आपने किसी से मशवरा ही नहीं किया, किसी से पूछा ही नहीं, तीसरे जुमा को मिंबर बनकर आ गया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया और सब ने कहा रे भाई तो बहुत अच्छी चीज है। मर्दों ने भी हुजूर को जी भर के देख लिया, आवाज़ भी सुन ली, और औरतों ने भी देख लिया, आवाज़ भी सुन ली, तसा आपने तारीफ की। बैन अल्लज़ी बैनका व बैनहु अदावतुन कअन्नहु वलीयुल हमीम, ये नरमी के साथ आदमी जो है उसे समझावे ये करे। अब जो है ये मिंबर पहला बना, अब कयामत तक मस्जिदें बनेंगी, मिंबर बनेंगे, दीन की बातें कही जाएंगी और दीन दुनिया में फैलेगा, उसका सबसे पहले सवाब वो औरत को मिलेगा अंसारिया को जो सबब बनी। इसलिए माए बहने जो अपने मिजाज जो है नेक बनाए, नेक दीनी दीनी मिजाज, दीनी मिजाज वाली औरतें इनके सौ सौ नस्लों तक उसके असर जाते हैं। एक औरत अगर दीनी मिजाज की है तो चाहे उसकी पहली नस्ल में कुछ गड़बड़ हो, दूसरी नस्ल में कुछ गड़बड़ हो, लेकिन उसके अच्छे असरात सौ सौ नस्लों तक जाते हैं। और मर्दों में अगर कोई दीनी मिजाज का हो तो उसके अच्छे असरात 8 नस्ल तक जाते हैं। सिर्फ 8,
और औरतों में कोई दीनी मिजाजी हो सौ नसल गड़गड़ गड़गड़ करते करते आगे चली गई, कोई ना तो खैर अल्लाह देगा। हजरत शेख हदीस साहब रहमतुल्लाह अलैह कहते थे, ओ भाई सुनो, ये मेरा तल्लक मर्द की जो दीनदारी है वो 8 नसल तक चलती है, बुजुर्गियत बाप दादा की प्लीज जो है। और ये मेरा तलहा है, वहाँ तलहा के बारे में कहते थे, ये मेरा तलहा है, ये मेरी 8वीं नस्ल पर है, इसके बाद हमारा मामला ख़त्म। ये शेख कहते थे, ये मेरा तलहा है। अभी वहाँ तलहा साहब रहमतुल्लाह अलैह थे, उस वक्त में छोटे थे, तो वो कहते ये मेरा तलहा है, ये 8वीं नस्ल पर ख़त्म। छोटे जब थे बोला तलहा साहब रहमतुल्लाह अलैह, तो बैठे बैठे लोग आते थे इनके पास, तो लोगों को देख करते थे और शेख देखते थे, हालांकि उनको खिलाफत भी नहीं थी, बच्चे हैं। तो मारना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह आए गुजरे, तो कहा हजरत जी आप भी आओ, आपको बैत कर लो। मैं तला ने कहा और शेख ने सुना, मालूम हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह शेख के खास आदमी थे। हजरत जी मैं इनको बैत कर रहा हूँ, आप भी आ जाओ, आपको बैत करूँ। तो शेख ने कहा ये मेरी नस्ल में 8वां है, इस तक बात चलेगी, इसके बाद बात खत्म कर ले, जितना बैत करना हो उतना। ये शेख ने कहा, इसलिए ये याद रखा। लेकिन औरतों को जो दीनदारी है वो मुतादी है, वो आगे चलती है। क्यों चलती है, वजह ये कभी शोहर को जो है पानी डालकर अलग हो जाता है, बेसोहबत करके अलग हो गया, लेकिन बाप को किसने समझा अंदर सारा, किसने पाला पोसा, कितना जो संभाला किया, दुआएं मांगी, वो असर अल्लाह आगे तक चलाता है। ये वो नस्ल उसकी चलती है, दाएं हो बाएं हो, लड़कियां हो लड़के हो, ये हो, वो नस्ल जो चलेगी। कभी कभी 300 नस्ल तक चलती है। खुलफाए अब्बास जो चले हैं वो 300 साल तक चले हैं। जब मक्का मुकर्रमा फतेह हुआ तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐलान किया, वो ऐलान ये किया कि भी मेरे चचा का सूद, हजरत अब्बास जो थे मुस्तकिल एक बैंक थे, बैंक पैसा बहुत था इनके पास, कुरैश का हाशिम थे सारे के सारे, वो दूसरा थे, तो ये बैंक थे। जैसे 5 कई भाई होते हैं तो भाई बहुत मालदार होते हैं, बाकी वे कड़के होते हैं, तो ये बात अब्बास जो बैंक थे बहुत, अब सूद देते थे सबको, मक्का मुकर्रमा सब उनके सूद में फंसे हुए थे। तो आपने ऐलान किया कि देखो मक्का फतेह हो गया, मैंने मेरे चचा का सूद सबको माफ कर दिया। हजरत अब्बास खड़े थे वहाँ, इन्होंने कहा मेरे भतीजे ने सूद माफ किया, मैंने असल भी माफ कर दिया। ये हजरत अब्बास ने कहा मैंने असल भी माफ कर दिया, सब माफ हो गया, सूद भी माफ असल भी माफ। बुन की नीचे ऐसी चली कि 300 साल तक बल्कि और ज्यादा उनके खानदान के अंदर बनु अब्बास की हुकूमत रही। ये बनु अब्बास जो मतलब खलीफे बनी अब्बास हारून रशीद तक वो चीज़ें चली, हुकूमत अल्लाह ने दे दी। तो ये दुनिया का निज़ाम जो चलता है वो ऐसे ही नहीं चलता। मजादर की एक औरत भी अच्छी होगी वो सबको जन्नत में ले जाएगी, लेकिन अच्छे होने चाहिए। और अच्छे होने में सबसे पहली शर्त यह है जुबान पाक हो, जुबान गंदी न हो, यह सबसे पहली शर्त है। तो आजकल औरतों को जो है पटपट बोलना बहुत आता है, उस बोलने के अंदर भी बातें होती हैं, उस बोलने में बदगुमानियां होती हैं, उस बोलने में कोई ना कोई खैर किसी में हो तो अल्लाह उसको चलाता है और बहुत चलाता है। अल्लाह माल भी देता है, कर्ज करने की तौफीक भी देता है। बल्ख एक शहर गुजरा है, बल्ख शेख ने अपने किताबों के अंदर लिखा है बल्ख, तो वहाँ का जो अमीर था वो मुसलमान था और मुसलमानों से नाराज था। बल्ख में यहूद भी रहते थे, बल्ख में नसारा भी रहते थे, बल्ख के अंदर ये सब रहते थे, और बहुत हरा भरा मुल्क है बल्ख जो। तो वो मुसलमानों से नाराज़ हुआ, उसने ऐलान किया
मेरे मुल्क में जितने मुसलमान हैं वो इतना टैक्स दे, टैक्स अगर न दे तो मेरा शहर छोड़ दे। बड़े परेशान मुसलमान गए उसके पास, भाई इतने सारे मुसलमान हैं तूने मुल्क छोड़ने का कहा है, कैसे होगा, हम कैसे जाएंगे, कहाँ जाएंगे, हमारे मदरसे हैं, हमारी मस्जिद हैं, हमारे बच्चे हैं, बच्चियां हैं, कारोबार है, फैक्ट्रियां उस जमाने के अखबार से। उसने कहा नहीं नहीं बस मेरा ऑर्डर है, मैं हूं मुसलमान लेकिन तुम लोगों से नाराज हूं, यहूदी को नहीं निकालूंगा, नसारा को नहीं निकालूंगा, मजूसियों को नहीं निकालूंगा, लेकिन तुमको निकालूंगा, आप निकलो, या तो टैक्स दो या जाओ। अब ये उलमा जमा हुए क्या करें, तो किसी ने कहा कि यहां पर करीब में एक शहर है तुम वहां चले जाओ, वहां एक लड़की है एक औरत है उसके पास जाकर मदद मांगो, वो तुम्हारी मदद करेगी। मैं औरत का दर्जा बता रहा हूं, एक औरत है माल बहुत है उसके पास, तुम चले जाओ वहां। खैर इन्होंने लंबा सफर का इरादा किया, पूरे बिस्तरा बांधा और ज्यादा राह लिया और सफर किया, उस गांव में पहुंचे, उस गांव में उस औरत का तस्करा किया, तो लोगों ने पूछा भाई वो औरत को तुम कैसे पहचानते हो भाई, इसमें भाई कैसे पहचानते हैं कैसे नहीं पहचानते हो बात छोड़ो, हमें तो जो है किसी ने कहा है, हम तो अपने किसी काम से आए हैं यहाँ, तो तुम हमें पहुंचा दो, उसका घर कहाँ है हम उससे बात कर लें। चिना जो घर पर गए, जब घर पर गए तो देखा तो घर जो है बिल्कुल खस्ता हालत में, ईंटें टूटी हुई, दरवाजा टूटा हुआ, बिल्लियां घूम रही हैं। तो इनके दिल में आया कि कहीं कोई गलत एड्रेस पर तो नहीं आ गए हैं भाई, उसने कहा था वो औरत मदद करेगी मतलब तो बहुत बड़ी मालदार होगी, जब मालदार होगी तो उसका मकान भी ऐसा बंगला होगा, पर यहाँ तो कुछ भी नहीं है, झोपड़ा है। तो लोगों से और पूछा भाई वो औरत ये मकान है, हर आदमी कह रहा है ये मकान है, और मकान की जो जाहिरी जाने जेबो जीनत है या सूरत है उसे टपक रहा है कि फकीरा नहीं, इससे क्या बात करें हम, लेकिन हर आदमी यही कहता था हादा हुअल बैत, हादा हुअल बैत, हादा हुअल बैत, यही है यही है। तो मौलवी ने कहा कि चलो दरवाजा खड़खटाओ, जब दरवाजा खड़खटाया तो अंदर से बांदी आई, अभी क्या काम है, ये कभी आपा से मिलने आए, उनका नाम ये है, नाम बताया, हाँ वो यही रहती हैं अभी आराम कर रही हैं बाद में आओ। अच्छा बाद में आएंगे भाई, करीब में कोई मस्जिद थी वहाँ जाकर मस्जिद में जाकर आराम आराम किया, तो वजू वगैरह किया, चेहरा वगैरह ठीक किया, सफर से आए थे तो जो तोशादा खाने का खाना भी खा लिया, और फिर आए दरवाज़ा खटखटाया तो बांदी ने तो दरवाज़ा खोला, हाँ भी क्यों आए, ये तो भी आपा से मिलना है, भी आपा तो नमाज पढ़ रही है, अच्छा भी हम बैठे हैं कि फारिग हो जाए, तो अब सोच रहे हैं क्या गलत घर पर तो नहीं आए, गलत घर पर तो नहीं आए। खैर होते होते वो आपा जो है वो खुद दरवाजे पर आ गई, हाँ भी क्यों आए हो ये बताओ, ये भी हम तो बल्ख से आए हैं, बड़े परेशान हैं हम लोग, बादशाह जो है वो नाराज हुआ है, और उसने कहा इतना टैक्स भरो तो बल्ख में रहो या छोड़ो बल्ख, तो हम मदद मांगने आए तो हमारी मदद हो सके। तो सौरत ने क्या कहा, अहलन व सहलन, अहलन व सहलन, अहलन व सहलन, नेमत दुयूफ, नेमत दुयूफ, अरे बहुत मुबारक, बहुत अच्छे लोग, बहुत अच्छे मेहमान, बहुत अच्छे मेहमान, माजूरीन माजूरीन, अल्लाह की तरफ से अजर मिलेगा, अल्लाह की तरफ से अजर मिलेगा। ये कहकर अंदर गई और कहा कि इंतजार करो बाहर, यानी अंदर बिठाने की भी जगह नहीं है उसके पास। अहलन व सहलन, नेमत दुयूफ, नेमत दुयूफ, नेमत दुयूफ, बहुत अच्छे मेहमान है, बहुत अच्छे मेहमान है, माजूरी माजूरी, अल्लाह की तरफ से अजर मिलेगा। ये कहकर अंदर अंदर गई और अंदर से जाकर एक चादर लेकर आई,
और एक थैली में चादर लपेट के दे दी। यूँ कहा ये चादर ले जाओ और ये बेच दो, इसकी रकम जो आएगी उससे अपना टैक्स अदा कर लो और बाकी चादर जो बच वो पैसे जो बच जाएंगे उससे जो है मदरसे वगैरह बना लेना, मस्जिदें बना लेना, या मुसाफिर खाने उस जमाने में बनाते थे लोग, मुसाफिर खाने बना लेना और फिर जो है तुम्हारा काम अल्लाह कर देगा। अब वो चादर लेकर वो लोग खड़े खड़े देख रहे कह रहे चादर का क्या भाव मिलेगा। तो बांदी ने कहा, वो औरत ने कहा बांदी से कभी कहो जाओ तुम ये चादर आप बेचो। तो वो आलिम ने कहा कि ये चादर का क्या भाव, इतना हमारा टैक्स तो बहुत बड़ा है। तो औरत ने सुन लिया अंदर से, तो औरत ने कहा तवक्कल अल्लाह इन्नहु हुवल अज़ीज़ुर रहीम। ये जवाब दिया तवक्कल अल्लाह इन्नहु हुवल अज़ीज़ुर रहीम, अल्लाह पर भरोसा करो वो गालिब है रहम करने वाला है। अब जाओ खैर वो लेकर संभाल कर उठनियों पर अलग अलग उठनियों पर रखते थे ताकि कोई चोरी न कोई चोर चोरी न कर ले। एक दिन इसकी उठनी पे रखा, एक दिन इसकी कार में रखा, एक दिन इसकी कार में रखा। उस जमाने में कारें तो थी नहीं लेकिन उठनी अलग अलग भाई देख संभाल ले इसकी उठनी पर है इसकी उठनी पर है और सबको बताते थे इसकी उठनी पर है, वो लेकर भाग भी नहीं जा रहे। ये भी तो है ना, नियत बिगड़ती है तो पूरा खानदान बिगड़ता है। नियत के साफ सुथरे लोग थे, बादशाह के पास गए, बादशाह के पास गए, जहाँ बादशाह ने कहा टैक्स लाए हाँ सब लाए हैं, अच्छा लाओ टैक्स। तो इन्होंने चादर रख दी, जब चादर रख दी तो बादशाह ने जो चादर खोली तो बादशाह की आंखें जो है फटी की फटी रह गई। कह रहे ये चादर तुमको कहाँ से मिली? और मैं फला शहर में गए थे वहाँ एक खातून थी वहाँ से मिली है चादर हमको, हम वहाँ से लाए। तो बादशाह ने कहा ये तो बहुत कीमती चादर है, इतना कीमती चादर है इसीलिए हम लाए, आपका जो टैक्स बनता है वो ले लो और जो पैसा बचे वो हमें दे दो ताकि हम उसे दिन के काम में कहीं लगा लें, पैसा लगा लें उसको। बादशाह ने कहा जब वो औरत जो है तुम्हें इतनी चादर दे सकती है और इतनी सखावत कर सकती है तो मैं तो बादशाह हूँ, मेरी हुकूमत में रहती है वो। अरे मेरी हुकूमत में रहती है कि मैं सखावत नहीं कर सकता, जाओ सबका टैक्स माफ, सबका टैक्स माफ कर दिया। अब सबका टैक्स माफ कर दिया तो मौलवी लोग तो खुश होंगे, कोई मौलवियों को क्या चाहिए बेचारों को, ऐसे ही तो चाहिए कि हो गया माफ। लेकिन दीनदार मौलवी थे, बिगड़े हुए मौलवी नहीं थे। लोग मेरे पास आते हैं और कहते हैं कि मौल साहब दुआ करो अल्लाह ताला मारूजे से एवं मुफ्ती साहब की शादी करावे, ये मुफ्ती भी ही अन आलिम भी ही अन कारी भी ही। तो मैं कहता हूँ ये दुआ मत कराओ, मुफ्ती है और बेदी ने तो, आलिम भी है बेदी ने तो, कारी भी है बेदी ने तो। के मर्द आते हैं मौल साहब इस दुआ पर आलिमा से मेरी शादी हो जाए। मैंने कहा तो रखा सलात तौबा पढ़, दो रखा सलात तौबा पढ़, दूसरा आलिमा क्यों कहता है भाई? दीनदार आलिमा बोल, साथ में दीनदार का जुमला बोल। आलिमा है और दीनदार नहीं है और मसले बताएगी उसको, मुझ पर खाना पकाना जरूरी नहीं है, मुझ पर कपड़े धोना जरूरी नहीं है, तो उससे क्या करेगा फिर? दोनों मियाँ भी फतवे देते रहोगे। दीनदार हो, इंसान दिन नेक होना चाहिए। तो ये जो मौलवी थे ये नेक थे, जमा हुए उन्होंने कहा कि भाई हमारा काम तो बन गया लेकिन ये चादर तो अमानत है, वापस देनी चाहिए हमको, जाना चाहिए। ये नहीं कि जो आया भी जो पहले खबर न थे कोई ने खबर न थे, आपने खाली बार जोड़ा जोड़ी है तो आपने जो समझ करी दो खबर। जिसका ईमान कमजोर होगा वो उस रास्ते पर जाएगा और जिसका ईमान कवी होगा वो देखेगा तो अल्लाह मुझे देख रहा है। इसीलिए मैं कहता हूँ जब भी दिल में आवे तो मुझे गुनाह करना है बस इतना दिल में ले आओ कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, तो गुनाह का जज्बा खत्म हो जाएगा।
चादर लेकर गए वापस, अब तो घर का एड्रेस मालूम हो गया था, वहीं पर पहुंचे। वहां पर पहुंच कर जो है दस्तक दी, बांधी, निकली। अरे क्यों आए हो भाई, आपा से मिलने आए हैं। अच्छा भाई आपा है यहाँ से, क्यों आए, काम बन गया तुम्हारा, रहमकुमुल्लाह, अल्लाह तुम पर रहम करे, तो तुम्हारा काम सारा बन गया। तो उन्होंने कहा काम तो बन गया लेकिन बादशाह ने टैक्स माफ कर दिया, हम ये चादर लेकर आए, चादर ले लो वापस तुम्हारी अमानत। तो उस खातून ने कहा ये चादर मैं नहीं लूंगी, ये तुम्हारे पास रखो, जिस चादर पर गैर महरम की नजर पड़ गई वो चादर अब मेरे घर में नहीं आ सकती। ये दीनदारी थी। मकान कैसा है और दीन का दर्जा कितना ऊंचा है, चलो चादर दे ली, वो चादर जो है वापस कर दी। उनका तुम जाओ, ये चादर तुम जो 10-15 आए हो वही कमेटी के लोग हो, तो इसी की जो है मस्जिद बनाओ। तो अलमा ने लिखा है तो उस दौर के अंदर कई मस्जिदें, कई मदरसे, कई खानकाएं उस चादर को बेच कर बनाएगी। चुनाचे अभी भी आप अगर सफर करोगे अफगानिस्तान का उस इलाके का, जैसा हमारे इलाका है गुजरात, और गुजरात में ये इलाका अलग पड़ता है, वैसे अफगानिस्तान में वो इलाका वो अलग पड़ता है। तो चुनाचे वहां लिखा हुआ मिलेगा चादर वाली मस्जिद नंबर एक, चादर वाली मस्जिद नंबर दो, चादर वाली मस्जिद नंबर तीन, चादर वाली मस्जिद नंबर पांच, चादर वाला मुसाफिर खाना ना, चादर वाला रीदा, रीदा कहते हैं अरबी के अंदर रीदा दाल से, वो क्या है, वो चादर वाला किस्सा है। बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे, बहुत बड़े गुजरे हैं, अब बहुत बड़ा बादशाह गुजरा है, अल्तमश क्या नाम था पता नहीं क्या नाम था उसका, वो गुजरा तो उसने ये सोचा कि मैं किसी तरीके से एक बहुत बड़ी मस्जिद बना दूँ। वो बहुत बड़ी मस्जिद बनाई उसने, और बहुत बड़ी मस्जिद बनाने के बाद जो है उसने अपना ही पैसा डाला उसके अंदर, जामे मस्जिद हरात। हरात एक शहर है अफगानिस्तान में, अब हरात लिखो यूट्यूब पर वो आ जाएगा हरात, तो जामे मस्जिद ही दिखाई देगी। तो बादशाह से लोगों ने कहा कि इतनी बड़ी मस्जिद तूने बनाई तो इसके लिए तो अच्छा इमाम होना चाहिए, क्या ऐसे लोगों को इमाम रखा है तूने, भाई अच्छा इमाम कौन, ये क्या इमाम राजी से अच्छा कोई इमाम नहीं हो सकता, इमाम राजी जिंदा थे उस वक्त में जिन्होंने तफसीर राजी लिखी है, तफसीर कबीर नाम है नहीं, तफसीर कबीर इमाम राजी। बादशाह ने कहा चलो, अब बादशाह पूरी फौज को लेकर अपने गाँव में गया, छोटे से गाँव में रहते थे वो, जब उस गाँव में तफसीर होती थी उनकी तो छोटा गाँव छोटा कस्बा सब दुकानें बंद रहती थी, लोग उनकी तस्वीर में जाते थे मर्द औरतें, रास्ते में कोई न मिले समझ लो कि इमाम साहब की तस्वीर चल रही थी। फिर जब तस्वीर पूरी हो जाती थी, दुआ हो जाती थी, तो सब दुकानें खुलती थी, टमाटर की भी, बटाटे की भी, आलू की भी, कपड़ों की भी, इतर की भी, सब दुकानें खुलती थी और लोग अपना अपना धंधा करते थे। बादशाह दाखिल हुआ तो शहर में कोई नहीं, अरे कोई है तो नहीं है, बोले तस्वीर चल रही थी इमाम साहब, वो चले गए, बादशाह भी बैठ गया, लोगों ने देखा कि बादशाह आया है, बादशाह आया है, बादशाह आया है, तो लोगों ने इमाम राजी के कार में डाला कि बादशाह आया है बादशाह। इमाम राजी ने कहा कि ठीक है, अब जब तफसीर पूरी हो गई तो बादशाह खुद खड़ा होकर मिलने आया, इमाम साहब भी चले मिलने के लिए, बादशाह है भाई उसका तो इकराम करना चाहिए। अब इमाम साहब को मिलने के लिए आया, वो भी मिले तो बादशाह ने पूछा कि कैसा आना हुआ, क्योंकि हजरत मैंने बहुत बड़ी मस्जिद बनाई है, मैं दावत देने आया हूँ, आप चलो वहाँ तो वहाँ हमारी मस्जिद का इमामत कराओ। तो इमाम साहब ने मना किया, इमाम साहब ने कहा नहीं, बादशाह ने दावत दी, इमाम साहब ने इनकार कर दिया, भी मैं नहीं आ सकता, मेरे ये तलबा हैं ये सारे के सारे बैठे हैं, मैं इन्हीं को अपना दर्श कुरान सुनाता हूँ और मेरी ज़िंदगी ये मेरे बीवी बच्चे सब यहाँ है जमा हुआ है मेरा, मैं वहाँ मैं आपका इकराम करूंगा हजी, तो फिर तू मुझे जितना भी इकराम करे हजिया दे, क्योंकि मेरे लिए तो मेरा चमन यही है, मैं यही रहूंगा। खैर बादशाह आ गया, मुसाफिर खाना था उसका, शाही घर वहाँ ठहरा। तो ये इमाम साहब को जो शागिर्द थे खास, ये बादशाह के पास गए,
और कहा कि देखो बाद इमाम साहब नहीं जाएंगे, अगर एक बात तुम करोगे ना तो इमाम साहब सफर करेंगे। तो क्या क्योंकि इमाम साहब से सिर्फ इतना कहो हम आपको लेने इसलिए आए हैं कि मैंने मस्जिद बनाई है। बात क़िबले में लोग इख्तिलाफ कर रहे हैं, कुछ उलमा कह रहे हैं क़िबला यूँ है, कुछ उलमा कह रहे हैं क़िबला यूँ है, कुछ उलमा कह रहे हैं क़िबला यूँ है। आप आओगे तो आपको आपको देख कर वो इस क़िबले पर मुत्तफिक हो जाएंगे, तो आएंगे इमाम साहब। बादशाह दूसरे दिन आया, इमाम साहब से कहा इमाम साहब मैं तो इसलिए आया हूँ कि हमारे यहाँ मस्जिद बनाई है मैंने बहुत बड़ी, और वहाँ सिबले में इख्तलाफ है और मुसलमानों का इख्तलाफ आपके आने की वजह से ख़त्म होगा। इमाम साहब ने कहा तो आऊँगा मैं, मुसलमानों का इख्तलाफ ख़त्म हो रहा है लेकिन मेरी शर्त है। क्या शर्त? कि मेरी जितनी बीवियाँ हैं सब आएंगी, दो तीन बीवियाँ थी उनकी इमाम राजी की, बच्चे आएंगे मेरे शागिर्द आएंगे, 50 शागिर्द थे इनके अहम इमाम राजी के, ये सब आएंगे। रास्ते में तफसीर पढ़ाते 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 वहाँ पहुँचूँगा, चलो ठीक है सर, सब का रहने का इंतज़ाम मैं करूँगा। रवाना हुआ काफिला, अब बादशाह था उसने जो है सबके दिल में जो मकान बनवाए ये बनवाया, जो कुछ जो महल के अंदर कमरे बनवाए ये बनवाए, और रवाना हुए वहाँ जाकर बैठ गए, वहाँ पहुँच गए। इमाम साहब ने नमाज़ पढ़ानी शुरू की, एक हफ्ता हो गया कोई आया नहीं, तो इमाम साहब ने बादशाह को बुलाया, ये कहा बादशाह सलामत मैं एक हफ्ते से नमाज पढ़ा रहा हूँ, किसी ने इख्तलाफ नहीं किया है। जो वो लोग इख्तलाफ करते तो आते हैं ना, किसी ने नहीं किया। तो बादशाह ने कहा वो आपके डर की वजह से कुछ बोले नहीं है, वो मुत्तफिक हो गए। तो इमाम साहब ने कहा मेरे डर की वजह से अगर वो मुत्तफिक हो गए हैं तो अल्लाह का शुक्र है, जोड़ हो गया। तो जोड़ होने कराने के लिए आया था, अब मैं वापस जा रहा हूँ। अरे बादशाह ने कहा फंसा, बादशाह ने कहा नहीं नहीं हजरत आपको तो यही रहना है। चुनाचे शागिर्दों ने इमाम साहब को समझाया, कुछ बात चलाई कि हजरत वहाँ पर तो खाने के वांदे थे, फाका था, यहाँ तो बादशाह खुद सेब ला के देता है, बादशाह खुद गरम गरम नान ला के देता है, खाना बादशाह खुद खिलाता है। हजरत यही ठहर जाओ ना, यहाँ खाना भी है, पानी भी है, नहरें भी हैं, सब कुछ है माशाल्लाह। और अफगानिस्तान तो वैसे हरा भरा मुल्क है, वहाँ नहरें बहुत हैं, वहाँ पानी भी बहुत है, वहाँ कुएं भी बहुत है, ये करो तो पानी निकल आता है वहाँ पर, इसलिए तो यही ठहरो यही ठहर जाओ। तो इमाम साहब को कुछ बात समझ में आ गई, इमाम साहब ने वही क़याम कर लिया और वही उनका इंतकाल हुआ और वही उनकी कब्र है। एक औरत चादर वाली, ऐसे मजादर में चादर वाली औरतें बहुत है, देखो मजादर और चादर आखिर में रारा आता है, खैरी खैर है इंशाल्लाह, खूब लगाओ दिन के लिए। बस मेरी दरख्वास्त यही है तो खूब दिन के लिए लगाओ, और एक हदिया दे देता हूँ, 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़ो तो जन्नत में बंगला तैयार हो जाता है, 20 मरतबा पढ़ो 2 बंगले तैयार, 30 मरतबा पढ़ो 3 बंगले तैयार, 40 मरतबा पढ़ो 4 बंगले तैयार। तो मैं कहता हूँ 313 मरतबा सूरह इखलास पढ़ने की आदत डालो तो जन्नत में इंशाल्लाह रोज़ाना 31 बंगले तैयार हो जाएंगे इंशाल्लाह, और कोई इनकम टैक्स वाला आपको फ़ोन नहीं करेगा। इतनी आदत डाल दो, 313 मरतबा सूरह इखलास पढ़ने की आदत डालो, अल्लाह से जो दुआ मांगूंगी अल्लाह आपकी दुआ कबूल करेगा। दुआ कर लो, अल्लाहुम्मा लकल हम्द कमा अंतहलु फसल्ली वसल्लिम अला सय्यदिना मुहम्मद कमा अंतहलु वफ़अल बिना मा अंतहलु फइन्नका अहलुत तक्वा वअहलुल मग़फिरा। ऐ अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, ऐ अल्लाह हमारी खताओं से दरगुजर फरमा, ऐ अल्लाह मजादर की औरतों को कबूल फरमा, मजादर की लड़कियों को कबूल फरमा, मजादर की बच्चियों को कबूल फरमा, मजादर के लड़कों को कबूल फरमा, मजादर के मर्दों को कबूल फरमा, मजादर की दरो दीवार को कबूल फरमा, मजादर के चप्पे चप्पे को कबूल फरमा, उन्हें इखलास अता फरमा। जिस करम से आपने हमें इस हॉल में जमा किया है, इस मदरसे में जमा किया है, तेरे उसी करम से जन्नतुल फिरदौस में तेरे नबी के पड़ोस में हमारी क़यामत तक के आने वाली नस्लों के साथ तो हम सबको जमा फरमा दे, तो हम सबको जमा फरमा दे। अचानक का खैर हमें नसीब फरमा, अचानक के शर से तो हमारी हिफाजत फरमा, हमारा खोया हुआ दीन वापस दे दे, हमारा खोया हुआ कुरान वापस दे दे। ए अल्लाह हमें नमाज पढ़ने वाला बना दे, हमें तकवे वाला बना दे, हमें नेक इंसान बना दे, हमें भला इंसान बना दे।
अल्लाह जिनके लड़के और लड़कियां शादी के लायक हों, गैर शादी शुदा हों, बेहतरीन जोड़ों का उनके लिए इंतजाम फरमा। जो भी औलाद हो, नेक साले औलाद उन्हें नसीब फरमा। जिनके औलाद तो है मगर नाफरमान है, उनकी नाफरमान औलाद को फरमा बरदार बना दे। ऐ अल्लाह, जिस करम से आपने हमें इस मदरसे में जमा किया है, तेरे उसी करम से जन्नतुल फिरदौस में, तेरे नबी के पड़ोस में, हमारे कयामत तक के आने वाली नस्लों के साथ तो हम सबको जमा फरमा दे, तो हम सबको जमा फरमा दे। ऐ अल्लाह, जिसके दिल में जायज मुरादे हो, आखिर से उनके जायज मुरादों को पूरी फरमा कर, उसमें खैर की शक्लें और सूरत पैदा फरमा। ऐ अल्लाह, मेरी तश्कील पर जो रोजाना 313 मरतबा सूरह इखलास पढ़ने की आदत डाले, ऐ अल्लाह उसके सारी दुआओं को कबूल फरमा, उसकी परेशानियों को दूर फरमा। ऐ अल्लाह, जिसके दिल में जी जायज मुरादे हैं, आप जानते हैं, आपके बंदे बंदी हैं, जानती हैं, आफियत के साथ उन सब की जायज मुरादों को पूरी फरमा कर, उसमें खैर की शक्लें और सूरत पैदा फरमा। हवाओं के साथ जो खैरें आती हैं, वो खैरें हमारे लिए मुकद्दर फरमा, और हवाओं के साथ जो बुराइयाँ आती हैं, उन बुराइयों से तो हमारी हिफाजत फरमा। भटके हुए आहों को फिर सोया हरम ले चल, इस भटके हुए उम्मत को फिर मस्जिद वाला बना दे, फिर अमाल वाला बना दे। या नूर अखरजना मिन ज़ुलुमात इलन नूर, या नूर अखरजना मिन ज़ुलुमात इलन नूर, या नूर अखरजना मिन ज़ुलुमात इलन नूर, ए नूर हमें अंधेरियों से नूर की तरफ निकाल दे। या आलिम अल-ग़ैब वश-शहादा अल मंज़ूल बिका कुल्लु हाजा, ए जाहिर को और बातिन को जानने वाले, हमारे हर हाजत तेरे सामने पेश है, मरने से पहले पहले सच्ची पक्की तौबा की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, ये मजमा आमीन कह रहा है, किसी के माँ का इंतकाल हो चुका है, किसी के बाप का इंतकाल हो चुका है, वो कब्रों में इंतजार में कि इस मजलिस में हबीबे के दुआओं में याद रखता है कि नहीं रखता। ऐ अल्लाह, हमारे माँ बाप की मगफरत फरमा, हमारे माँ बाप की मगफरत फरमा, हमारे माँ बाप की मगफरत फरमा। ऐ अल्लाह, जो जिंदा हूँ उनको कदर करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, भटके हुए आहू को फिर सोए हरम ले चल, फिर हमें हरमैन शरीफ जाने की तौफीक अता फरमा। अरे अल्लाह, जो काम करने से तू खुश होता हो, वो काम करने की हम सबको तौफीक अता फरमा, और जो काम करने से आप नाराज होते हो, उससे बचने की हमें तौफीक अता फरमा। अगर आपने हमारा नाम सईद में लिखा है, हमारा नाम उन्हीं में लिखे रखियो, और अगर आपने हमारा नाम शकी और बदबख्तू में लिखा है, हमारा नाम उनकी फहरिस्त से मिटा देना, नेक लोगों की फहरिस्त में हमारा नाम लिख लेना। लिखना भी आपका काम है, मिटाना भी आपका काम है, लोह कलम भी आपके पास है। मेरे इस दुआ पर दुनिया भर में जहाँ कहीं आमीन कही जाए, ऐ अल्लाह उनकी भी सारी जायज़ मुरादों को पूरी फरमा, और अल्लाह अपने फ़ज़्ल करम से, हमें मांगना आपसे नहीं आता है, हमें मांगना नहीं आता, मगर तुझे देना तो आता है, अपने कर्म से हमारी झोलियों को हिदायत से भर दे, अपना मान से भर दे, और भलाइयों से भर दे, और हमारे चमन को आबाद फरमा, हमारे चमन को आबाद फरमा, हमारे गुलशन को आबाद फरमा। तेरी मखलूक में से जो परेशान हाल हो, उसकी परेशानियों को दूर फरमा। तेरी मखलूक में जिसकी जो हाजत हो, उसके हाजत का गैर से तकफ़ुल फरमा। जो बीमार हो, उनको शिफा अता फरमा। जिनके जो ज़रूरत हो, उनकी ज़रूरत का तो गैर से तकफ़ुल फरमा, और अपने फ़ज़्ल व करम से हमारी दुआओं को कबूल फरमा। सुभान रब्बिना रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।